अंकल, आपका कुत्ता हमारी मुर्गी को खा गया है। ये बता के तुमने बहुत अच्छा किया, क्योंकि आज हमने उसे खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया। हाँ अशोक, बाल बच्चे कैसे हैं? बाल तो सफेद हो गए हैं और बच्चे अपने काले कारनामों में लगे हुए हैं। बच्चों, अगर तुम शोर करोगे ना तो मैं बाहर चला जाऊंगा। सर, आप यहाँ बैठे रहो, हम बाहर चले जाते हैं।